बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप लोगों का? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। और आज मैं कोई रेसिपी नहीं बल्कि जो बीमारी फैली हुई है जो कि सर्दियों में होती है आमतौर पे और हर घर में हो रही है, और सब इतनी महंगी महंगी मेडिसिन भी खा रहे हैं लेकिन उससे कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। ख़ासकर बच्चों को उनकी खांसी में और नज़ले में कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। तो मैंने कहा मैं वो टोटके जो हम आमतौर पे घर में यूज़ करते हैं वो आज आप लोगों के साथ डिस्कस करती हूँ। तो ये एक कहवा है जो मैं तैयार करती हूँ, ये मेरी ऑन रेसिपी है। मतलब इसके अंदर जो चीज़ें हैं वो आमतौर पे कहवे में तो डलती हैं, लेकिन मैं इसके अंदर जो एक चीज़ डालती हूँ वो थोड़ी सी आप ये देख रहे होंगे, ये है पत्ती, जो चाय पत्ती है हर घर में होती है। ठीक है, ये मैं एक पिंच लेती हूँ जितनी भी आए, 1 कप बनाने के लिए। जैसे 1 कप में मैं इतना कहवा बनाती हूँ। ये वार्म वाटर रखा हुआ है अभी आपके सामने। ठीक है, तो इसके लिए मैं क्या करती हूँ, सिर्फ 1 लौंग, इससे ज़्यादा नहीं, 1 लौंग लेनी है हमने। ठीक है, 1 दालचीनी का टुकड़ा लेना है, 1 पिंच मैंने पत्ती लेनी है, रेगुलर पत्ती जो सबके घर में होती है, बस इससे ज़्यादा नहीं। और ये थोड़ा सा तकरीबन 1 इंच जितना जो है वो है अदरक का टुकड़ा जिसको मैंने कूट लिया है। ठीक है, बस कूटा है ऐसे ही ताकि इसका अच्छा सा जितना भी जूस है ना वो सब निकल आए। तो इसको हम क्या करते हैं कि 1 गिलास पानी में हम इसको उबालने के लिए रख देते हैं। जब आधा गिलास पानी रह जाता है तो उसके अंदर फिर मैं 1 टीस्पून जो है वो शहद, ठीक है, वो मिक्स करके अगर आप ये पिलाएंगे 3 दिन तो आई एम श्योर पहले ही दफ़ा में बहुत फ़र्क होता है, गले को बहुत फ़र्क होता है, खांसी को बहुत फ़र्क होता है। और सब लोग सुकून से, जिन्हें भी खांसी है, नज़ला है, रात में नहीं सो पाते, नाक बंद रहती है, ठीक है, तो वो अगर ये पीकर सोएंगे तो बस मतलब फाइनली जब सोने लगें उस वक्त पीना है, फिर इसके ऊपर पानी नहीं पीना है। ठीक है, और फिर इंशाल्लाह वो सुबह उठेंगे तो बहुत बेहतर फील करेंगे। और अगर 3 दिन रेगुलर इन चीज़ों का पियेंगे तो बहुत ही फ़र्क, वाज़े फ़र्क आप लोगों को नज़र आएगा। और मेडिसन जो कि वैसे भी तबीयत को अजीब ही कर देती है, मतलब शायद बीपी लो हो जाता है मेडिसन खाने से, अजीब वीकनेस सी रहती है। ठीक है, ये पियेंगे तो इससे हशाश बशाश भी रहेंगे। ये अभी मैं आपको कहवा बना के दिखाऊंगी। ठीक है, अच्छा, अब गैस का भी बहुत इशू है कि गैस नहीं होती रात में, तो ये आप माइक्रोवेव में भी बना सकते हैं। माइक्रोवेव में भी आप कप के अंदर जो है वो ये सारी चीज़ें डालकर और तकरीबन 30 सेकंड या 60 सेकंड्स पे आप रखेंगे माइक्रोवेव को, इसमें अच्छा सा उबाल आ जाए तो फिर आप इसको ढाँप दें। ठीक है, और थोड़ी देर के बाद ये कहवा तैयार हो जाता है तो फिर आप ये कहवा इस्तेमाल कर सकते हैं इजीली 1 टीस्पून शहद के साथ। एक तो ये रेसिपी है, एक ये है कि सिंपल कुछ भी नहीं करना है, बस आपने इस तरह वार्म वाटर लेना है जो मैंने लिया हुआ है, और इसके अंदर आपने जो है वो 1 टीस्पून शहद मिलाकर, और ये शहद वाला पानी जो है ये आपने पीना है। आपने भी पीना है, बच्चों को अगर है तो बच्चों को भी पिलाएं दिन में। छोटे बच्चे हैं तो इसके अंदर 1 टीस्पून डाल दें वार्म वाटर में। ठीक है, वो 1 टीस्पून उन बच्चों के मुंह में थोड़ी थोड़ी देर के बाद आप डाल दें तो वो उन्हें अच्छा भी लगेगा, हल्का सा मीठा भी होता है, जैसे कि बच्चे पी लेते हैं मीठा आमतौर पे तो। और शहद में आपको पता है कि वैसे भी सेहत है। ठीक है, तो ये आप शहद वाला पानी भी दे सकते हैं, नज़ला खांसी बुखार में भी दे सकते हैं, बुखार में भी ये आपको रिलीफ देगा। ठीक है, तो हनी वाटर बनाने के लिए सिंपल आपने क्या करना है कि वार्म वाटर लेना है, इसको भी आप माइक्रोवेव में 30 सेकंड के लिए गर्म कर लें पानी को सुबह उठकर, और ये बनाकर रख लें। और इसके अंदर क्या करना है, हमने सिंपल बस 1 टीस्पून, आधे कप पानी में 1 टीस्पून शहद डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर, ये हनी वाटर तैयार है। यह आपके गले को बहुत सुकून देगा। जिनके भी गले ख़राब रहते हैं वो आमतौर पर ये सुबह में पी सकते हैं। ठीक है, और दिन में भी किसी भी वक्त पी सकते हैं। और बच्चों को आपने कितना देना है, अगर छोटे बच्चे हैं तो इस तरह से बस। ठीक है, और 5 साल से बड़े बच्चे हैं तो फिर आप उनको ये 2-3 चमचे जो हैं वो एक वक्त में एक छोटे गिलास में डाल लें और उनको आप ये दें। तो ये हनी वाटर हमारा तैयार हो गया है। अब मैं तैयार करती हूँ एक और रेसिपी जो कि बहुत ही अच्छी है। जिन बच्चों की पसलियाँ चलती हैं, आमतौर पे नमूनिया हो जाता है जिन बच्चों को, उनको हम किस तरह ठंड से बचा सकते हैं। जी, तो बहुत से बच्चे होते हैं जिनको ठंड जल्दी लग जाती है, और छोटे बच्चे ख़ास तौर पर, और उनकी पसलियाँ चलने लगती हैं या अल्लाह ना करे उनको नमूनिया की शिकायत होने लगे। तो आपने क्या करना है कि ये कहलाती है जायफल। हर किचन में मौजूद होती है, ये हम कौरमे वगैरह में इस्तेमाल करते हैं। जायफल कहलाती है ये। इसके अंदर जो है ना, इसका बीज होता है,
तो जब हम इसको तोड़ते हैं तो अंदर से जो बीज निकलता है ना वो ऐसे होता है, ठीक है। ये बीज है इसके अंदर से जो निकला। अब इस बीज का आपने क्या करना है कि इसका बिल्कुल आपने एक छोटा सा टुकड़ा लेना है। छोटा मतलब ये है कि जितना एक चने का दाना होता है ना, जो हम चने यूज़ करते हैं वाइट वाले चने, ठीक है, उतना आपने दाना लेना है इसमें से बस तोड़ के, ठीक है। और उसको आपने ना पीसना है। पीसने के बाद आपने 1 टेबल स्पून पानी में उसको हल करना है, ठीक है। वो डालकर इसमें अच्छी तरह हल करना है। उसमें से फिर आपने जो बच्चा फीडर पीने वाला है उसमें से आपने आधा टेबल स्पून जो है पानी उसके फीडर में डाल दें। रात को सोते वक्त आप ये वाला फीडर उसको पिलाएं बच्चे को। या अगर आप ये देख रहे हैं कि दिन में किसी वक्त अचानक उसकी तबीयत ख़राब हो रही है और उसकी पसलियाँ चलना शुरू हो गई हैं, ठीक है, तो आप ये थोड़ा सा पानी लें इस तरीके से, बिल्कुल इतना सा, और बच्चे को पिला दें। जायफल जो होती है ना, इसकी तासीर बहुत गर्म है, ठीक है, बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं कराते हैं। लेकिन अगर ऐसी कैफियत है कि बच्चा बिल्कुल ही बहुत बीमार हो गया और पसलियाँ चलना शुरू हो गई हैं तो उस वक्त आप ये इस्तेमाल कराएं। आप यकीन करें, एक आप सिर्फ चम्मच उसको आधा देंगे ना, उसके अंदर बहुत फ़र्क आएगा। उसकी पसलियाँ चलना रुक जाएंगी, ठंड से बचेगा बच्चा, ठीक है। आमतौर पे हमारे पुराने ज़माने में क्या होता था, नानी दादी के ज़माने में बताती हैं कि इस तरह पूरा लेने के बाद ना वो इसमें सुराख कर लेती थी। या चलें इसमें नहीं हो सकता तो आप इसमें ना एक सुराख करके और वो एक डोरी डाल के ना बच्चों के गले में डाल देती थी। सिर्फ ये, इसकी तासीर उनके सीने पे लगती थी ना बच्चों के, तो उनकी ठंड ख़त्म हो जाती थी। जो ठंड के मरीज़ बच्चे होते हैं ना, ठंड आते ही परेशानी में मुब्तला हो जाते हैं, ठीक है, बीमार ही रहते हैं 2 से 3 महीने जब तक ठंड रहती है, तो वो माएँ ये करती थी पीछे ज़माने में, ठीक है। ये भी आप कर सकते हैं कि इसके अंदर एक डोरी डाल के बच्चे के गले में डाल दें। इसकी तासीर इतनी गर्म है कि वो अच्छा फ़ील करेंगे। और दूसरा मैंने आपको बताया कि अभी आप इसको चने के, अभी मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ठीक है। तो आप इसको पीस के और इसका पाउडर बना के रख लें अपने पास, ठीक है। और बिल्कुल 1 चुटकी पाउडर लेकर और 1 टेबल स्पून पानी में मिक्स किया और बच्चों का जो फाइनल फीडर होता है रात वाला, उसमें उनको दे दिया। अब जो बच्चे फीडर नहीं पीते हैं तो इतने छोटे बच्चों को तो ये देना भी नहीं है, ठीक है। आमतौर पे तो अब सब बच्चे जो हैं वो 1 साल के बाद फीडर पीना शुरू करवा देती हैं माएँ ना, ठीक है। छोटे बच्चों को नहीं देना है। अगर बहुत छोटे बच्चे हैं और 6 महीने के हैं या 8 महीने के हैं और उन्हें चलना शुरू हो गई हैं पसलियाँ वगैरह, तो आपने क्या करना है, इस तरह पानी बनाना है, ठीक है, 1 टेबल स्पून में, और बिल्कुल ऐसे उंगली डुबोकर और उस बच्चे के मुंह में देनी है माँ ने, ठीक है, या जो भी माँ हो या दादी हो, नानी हो, ठीक है। बस ये आप उसके मुंह में देंगे इतना सा पानी, ठीक है। आप यकीन करेंगे वो बहुत बेहतर फील करेगा। मैंने इसको तोड़ लिया। अब इसमें जो चने के बराबर का टुकड़ा है ये, ठीक है, इसको पीस लें आप, पीस के और इस पानी में मिक्स कर लें, ठीक है। ये हो गई हमारी दूसरी टेक्निक बच्चों को सर्दी से बचाने के लिए, ठीक है। और एक हमने ये कहवा तैयार करना है, ये तो बड़े भी पिएंगे, बड़े ही पिएंगे, ये बड़ों के लिए है, ठीक है। और ये जो हमने बनाया है पानी उसका शहद का, यानी हनी वाटर, ये बड़े भी पी सकते हैं, बच्चे भी पी सकते हैं, छोटे बच्चे भी पी सकते हैं, बड़े बच्चे भी पी सकते हैं। एक ये फाइनल आपके सामने है टिप सर्दी से बचने की, और ये भी बच्चों के लिए है, क्योंकि बच्चों की वजह से ही बड़े परेशान रहते हैं। उन्हें जब खांसी हो जाती है ना बच्चों को, तो वो बहुत तंग करते हैं और रात में सोते नहीं हैं, जिनकी भी नाक बंद हो जाती है, नज़ला होता है बच्चों को, और नज़ले की वजह से ना फिर टेम्परेचर भी रहता है बच्चों को हल्का हल्का, तो वो पूरी रात जगाते हैं। तो उसके लिए एक टिप ये है कि ये जो है वो है अजवाइन। 1 टीस्पून अजवाइन ली है मैंने, ठीक है। इसको आपने तवे पे भूनना है, इतना भूनना है कि जब आप इसको इस तरह पकड़ेंगे ना तो ये ऐसे मैश हो जाएगी, ठीक है। जब मैं इसको भूनूंगी तो ये इतनी करंची हो जाए कि जब आप इसको ऐसे उंगली पे रगड़ें तो ये टूट जाए, ठीक है। ये आप करेंगे तवे के ऊपर 1 टीस्पून और इसको पीस लेंगे, ठीक है। 1 टीस्पून लेंगे आप चीनी, दोनों बराबर हैं, ठीक है, 1 टीस्पून वो 1 टीस्पून ये। जब आप इसका पाउडर तैयार कर लेंगे तो उसके अंदर आप चीनी का भी पाउडर शामिल करेंगे, इसको भी पीस लेंगे, ठीक है। दोनों को साथ मिलाकर पीस लें, अलग अलग पीस लें, या आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। उसके बाद आप इसको एक कंटेनर में रख लें।
कंटेनर में रखने के बाद जब ये दोनों को आप मिक्स करके पीस लेंगे, ठीक है, तो आप इन्हें कंटेनर में रख लें, पिसी हुई को, ठीक है। कंटेनर में रखने के बाद फिर आपने क्या करना है, सोते वक्त फाइनल जब बच्चे बेड पर जा रहे हैं तो आपने इसमें से एक चुटकी लेनी है पाउडर और उन बच्चों को खिलानी है, बस उनके मुंह में डाल दें, बस इतनी सी। और ये आप कब करेंगे, 5 साल से बड़े बच्चों के लिए, 5 साल से छोटे बच्चों के लिए नहीं, ये वाली टिप, ठीक है। ये 5 साल से बड़े बच्चों से लेकर जो सबसे बड़े बच्चे होते हैं 80-90 साल के भी, उन्हें भी आप खिला सकते हैं। छोटे बच्चों को आप देंगे 1 पिंच और जो बड़े बच्चे होते हैं उनको आप देंगे आधी टीस्पून सोते वक्त, और इसके ऊपर भी पानी नहीं पीना है, ठीक है। इसके अलावा मैं एक और आपको टिप बताती हूँ बड़ों के लिए, जिनको बहुत खांसी रहती है, नज़ला रहता है, सीना जकड़ा रहता है और वो सही नहीं होता, उसके लिए भी मैं आपको बताती हूँ एक। अच्छा जी, अब लास्ट में हमने जो बनानी है टिप अपना नज़ला खांसी बुखार को ख़त्म करने के लिए विदाउट मेडिसिन, ठीक है, उसमें है ये काली मिर्चें। ये भी 1 टीस्पून है काली मिर्चें जो मैंने ली हैं, और इसको मैं कूट लूँगी, पीसना नहीं है, सिर्फ कूटना है। समझ लें कि एक के कितने हो जाएंगे, 3-4 टुकड़े हो जाएंगे, ठीक है। इसको आप कूट लें। कूटने के बाद जो है वो मैं दिखाती हूँ फिर इसके अंदर आपने किस तरह से शहद को शामिल करना है। ये देखिए मैंने काली मिर्च को जो है ना वो कूट लिया है, बस इस तरह से कूटना है मोटा मोटा ना। ये 1 टीस्पून हो गई, इसको आप डालेंगे एक प्याली में, ठीक है। और उसके बाद आप इसके अंदर डाल दें 1 टीस्पून ही शहद। बेस्ट रेसिपी है, बेस्ट टिप है खांसी दूर करने के लिए, नज़ला दूर करने के लिए। ये आपने 1 चम्मच लेना है, ठीक है। और ये छोटे बच्चों को नहीं देना है, 10 साल से बड़े फिर जितने भी उम्र के लोग हैं वो ये ले सकते हैं। ये आपने 1 चम्मच जो है वो सोते वक्त पीना है या पिलाना है। जिन लोगों को भी पुरानी से पुरानी खांसी भी अगर है तो वो इस रेसिपी से दूर हो जाएगी इंशाल्लाह। ये पिलाने के बाद आपने फिर ऊपर से पानी नहीं देना है, कोई भी लिक्विड चीज़, कोई भी खाने की चीज़ इसके ऊपर नहीं देना है। बस ये समझ लें कि ये फ़ाइनल है, जब आपने सोना है उस वक्त ये पीकर आप सो जाएं। इंशाल्लाह जब आप सुबह उठेंगे बहुत फ़र्क महसूस करेंगे तबीयत में, तबीयत भी हशाश बशाश होगी और आपका सीना भी साफ़ होना शुरू हो जाएगा, जिन लोगों का सीना जकड़ा हुआ होता है, ठीक है। तो ये थी मेरी आज की रेसिपी, 5 से 6 जो भी थी आपके सामने। और ये कहवा भी मैंने तैयार कर लिया, देखें कितने प्यारे कलर का कहवा जो है वो हमारा तैयार हो गया है, ठीक है। कितना प्यारा कलर आया है। इसके अंदर मैंने शहद मिला दिया, ठीक है, दालचीनी, 1 लौंग, थोड़ी सी अदरक और 1 पिंच मैंने इसमें डाली थी रेगुलर पत्ती जो चाय पत्ती होती है, ठीक है। और उसको फिर मैंने ये बना लिया है। ये भी पी सकते हैं, ये भी कर सकते हैं। जो मैंने आपको ये चीनी वाला बताया है ये भी आप बच्चों को दे सकते हैं, और जो जायफल का बताया है वो भी आप दे सकते हैं। ये 5 से 6 चीज़ें अगर आप इनको रेगुलर रख लें अपने रूटीन में तो आप सारी मेडिसिन से आप लोगों की जान छूट जाएगी, क्योंकि मेडिसिन के जो आफ्टर इफ़ेक्ट्स होते हैं ना वो बहुत बुरे होते हैं। किसी का बीपी लो हो रहा होता है, कोई बस ऐसे ही परेशान सही बैठा हुआ रहता है। तो ये अगर आप करेंगे ना तो इससे तबीयत में भी आपके बहुत अच्छा असर पड़ेगा। और शहद तो आपको पता ही है कि हमारे दीन में भी है कि शहद में तो शिफा है, ठीक है। तो शहद आपने सारी चीज़ों में यूज़ करना है, कहवे में भी यूज़ करना है, काली मिर्च के साथ भी, और जो अजवाइन होती है इसकी भी तासीर गर्म है तो ये भी सर्दियों में बहुत अच्छी होती है। जो जायफल होती है वो भी सर्दियों में बहुत अच्छी होती है। तो उम्मीद है आप लोगों को मेरी आज की ये सारी टिप्स पसंद आएंगी, क्योंकि बीमारी बहुत हो रही है, बहुत इन्फेक्शन फैले हुए हैं, बहुत वायरल फैला हुआ है। तो इंशाल्लाह इन सारी चीज़ों को आप घर के इस्तेमाल करें तो आपकी फैमिली जो है वो इंशाल्लाह जो है वो बीमारियों से दूर रहेगी। इसके साथ दें इजाज़त। अगर आपको ये सब टिप अच्छी लगी हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और अगर न्यू है मेरे चैनल पे तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब भी करें और कमेंट्स करें। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।